अस्सलामुअलैकुम भाई लोग। आज जो है सो टाइमिंग चेन का काम करने वाला हूँ मैं। बाइक देखो HF डिलक्स है, बहुत साउंड है इसमें इंजन में। आप देख सकते हैं कितना साउंड आ रहा है इसमें। देखेंगे, ट्राई करेंगे कितना साउंड कम होता है इसमें। वीडियो में बने रहें आखिर तक। आज कोशिश करेंगे पूरी आवाज़ कम करने की। देखिए भाई लोग, ये पूरी किट है इसकी, ये डालने वाले हैं अपन आज।
देखिए भैया लोग, यहाँ पर ही होता है मेन काम। इसे टाइमिंग सेट करना पड़ता है, नहीं तो वाल पूरे बेंड हो जाएंगे अगर टाइमिंग सही सेट नहीं की तो। भाई देखो, इसको कॉइल प्लेट बोलते हैं। इसे अच्छे तरीके से आना बॉन्ड लगाकर फिक्स करना होता है, नहीं तो पूरा लीकेज होगा बाहर। अच्छे तरीके से बैठ चुका है ये। अभी इसमें 2 बोल्ट लगाने वाले हैं, स्क्रूस आते हैं 2। ये अच्छी तरीके से टाइट कर लेना, नहीं तो ऑयल लीकेज होगा पूरा बाहर। ये देखो भाई, सेल्फ की चैन है ये ऊपर जो गेयर है ना, वो सेल्फ मोटर का है। ये पूरा इंजन घुमाता है इसे। अभी यहाँ पर बोल्ट आता है इसको, ये बाहर ना निकले इसीलिए। पूरा हो चुका है भाई काम। अभी सिर्फ मैग्नेट बाकी है। अभी मैग्नेट भी बैठ चुका है ये। इसको नट और वाचर डालकर फुल टाइट करना है। फुल टाइट करना पड़ेगा, नहीं तो बाहर निकल जाएगा ये। चलो, अच्छे से टाइट हो गया। अभी चिपा लगा लेंगे इसका। ये मैग्नेट कवर है। मैग्नेट देखो, बोल्टा आते हैं, इसको बोल्टा फुल टाइट करना पड़ता। ये है देखो, न्यूट्रल स्विच का वायर है ये। न्यूट्रल लाइट जो आती है मीटर में, उसका वायर है। अभी लग चुका है ये। अभी थोड़ी सी टैबिट सेटिंग करेंगे इसकी,
थोड़े से लूज है वाल, अभी तो टाइट हो चुके हैं। अभी देखेंगे चालू कर साउंड कैसा आ रहा है। चलो भाई, गाड़ी तो साइलेंट हो चुकी है। वीडियो अच्छा दिखा तो लाइक शेयर और कमेंट करो। सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई लोग।